और ये सारे हाईवे थोड़े थोड़े से बंद। अभी स्नो इतनी अच्छी लग रही है ना, आराम से गिर रही है, आराम से। और छोटी छोटी स्नो है, छोटी छोटी। जो आज वाली डिलीवरी होगी वो 8 लाख वाले मीटर के ऊपर होगी। काफी बंदों को समझ नहीं आई होगी, पर काफी बंदे समझ भी गए होंगे इस सारी चर्चा को। बहुत ही ज्यादा इंस्पेक्शन हो रही है हमारे ट्रकों की। हाँ जी, सत श्री अकाल जी सारा। मेरा नाम है विपुल गिडारी और आप सभी का स्वागत है और नए ट्रैकिंग व्लॉग में। जबरदस्त मौसम हो चुका है, यहाँ पर थोड़ी थोड़ी स्नोफॉल आ रही है। तो यहाँ से हमें लोड उठाना है शिंगल्स का। आपने काफी बार देखी है, हमने काफी बार उठाई है शिंगल्स। तो ट्रेलर हमारा अभी खाली है और फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व है। तो अभी हमने स्टॉप साइन के ऊपर ट्रक लगा लिया, इससे बाद हमारी बारी है। पहले मेरा ट्रक पीछे था, पर आगे एक ट्रक जब गया तो हम आगे हो चुके हैं अभी। यहाँ पर तो फिर भी वेदर ठीक है। मैंने सुना है जो ब्रैम्पटन वाली साइड है, उधर वाली साइड में स्नो काफी पड़ी है। हाँ जी, तो अभी लगा दिया भाई ट्रक पार्क अपना लव के पंप के ऊपर। तो वैसे पार्किंग अवेलेबल नहीं थी वहाँ पर, तो हमने यहाँ पर साइड पे करके ट्रक लगाया है अपना। इतना शुक्र है कि साइड पे पार्किंग मिल गई। तो ये वैसे सामने भी पार्किंग है, पर यहाँ पर कर्व के साथ साथ जगह थी तो हमने यहाँ पर लगा दिया। किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, जो यहाँ से आएगा इस साइड को जा सकता है। तो अभी शावर हमारा ऑन हो चुका है, शावर लेने चलते हैं। और सूत्रों के मुताबिक ये पता चल रहा है कि ब्रैम्पटन में बहुत ही ज़्यादा स्नो पड़ने वाली है और रात को सारी रात स्नो है। और यहाँ पर जो स्नो थी, जिस जगह पर अभी हम हैं, यहाँ पर स्नो थी भाई, यहाँ पर भी सारी रात पड़ने वाली थी। यहाँ से हम अप्रॉक्स 300 किलोमीटर दूर और स्नो पड़ने वाली थी यहाँ पर, वो बारिश में तब्दील हो चुकी है। तो बढ़िया बात है, जो कि हमारे लिए अभी यहाँ पर तो स्नो नहीं मिलेगी, यहाँ से 1 घंटा या 1.5 घंटा दूर स्नो मिलेगी। Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do the same. स्नो भी स्टार्ट हो चुकी है भाई, अभी क्या बात है। तो भाई अभी है हम कनाडा में। तो अभी ना मुझे एक नई बात पता चली। जैसे ना हमारे पास बुक होती है, हमारे पास ओमनी ट्रैक की बुक है। ओमनी ट्रैक की बुक काफी भाइयों को पता होगा जो ट्रक चलाते हैं। हमारी जो कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट था वो ओमनी ट्रैक से खत्म हो गया था और नई बुक आई है सैमसारा। सैमसारा अभी मेरे हिसाब से नई नहीं है, मैंने कभी नाम नहीं सुना इसका। काफी भाई अभी चलाएंगे या इन द फ्यूचर चलाने वाले हैं। तो मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, जो सैमसारा है वो स्लीपर बर्थ को काउंट नहीं करती यूएसए में। जो ओमनी ट्रैक होती है वो 2 घंटे की स्लीप डालते हैं, तो यूएसए में भी काउंट हो जाती है और कनाडा में भी काउंट हो जाती है। अगर हम यूएसए में स्लीप डालती तो हमारे पास जो बुक है हमारी फ्रीज हो जाती है। मैंने आपको काफी बार बताया है, अगर आपको नहीं पता तो मेरी लॉग बुक वाली वीडियो में देख सकते हो आप। और अगर अभी सैमसारा में क्या होगा, सैमसारा में सिर्फ ऑफ ड्यूटी चलती है। ऑफ ड्यूटी अमेरिका में और स्लीपर बर्थ कनाडा में। तो अगर वहां पर ऑफ चलेगी, यहाँ पर स्लीप चलेगी, तो कैसे बात बनेगी। अगर मान लो मैं यूएसए की दूसरी साइड हूँ, मान लो बॉर्डर के दूसरी साइड हूँ, मैं यूएसए में हूँ, यूएसए में मैं स्लीप डाल के कनाडा में आऊंगा तो कनाडा के घंटे आएंगे, यूएस के नहीं आएंगे। अगर मान लो ऑफ ड्यूटी डालूंगा तो कनाडा के घंटे आ जाएंगे, यूएस के नहीं आएंगे। तो जो बंदे बॉर्डर क्रॉस करते हैं, सैमसारा से ये प्रॉब्लम आती है कि बॉर्डर क्रॉस करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। अगर उस साइड के घंटे आएंगे, इस साइड के नहीं आएंगे, इस साइड के आएंगे तो उस साइड के नहीं आएंगे। तो ये बुक एक तरफ की फ्रीज होती है, ज्यादा नहीं होती। और अगर मान लो हमने यहाँ पर ऑफ ड्यूटी डाली है, वहां पर जाके हमने स्लीप कर दी, कनाडा में जाके हमने स्लीप कर दी, तो वो वाली स्लीप हमारी, तो हमें कनाडा वाले घंटे तो आ जाएंगे, पर जो पिछली हमारी ऑफ ड्यूटी थी जब हम यूएसए में ड्राइव कर रहे थे, वो वायलेशन हो जाएगी हमारी। काफी बंदों को समझ नहीं आई होगी, पर काफी बंदे समझ भी गए होंगे इस सारी चर्चा को। तो इसी के कारण कनाडा में एंटर हो चुके हैं। जब मैंने चेक किया और मुझे डिस्पैच ने बताया कि ऑफ ड्यूटी से आती है इनकी जो बुक होती है, ऑफ ड्यूटी डाली और साथ में ही बुक आ गई मेरी। तो मेरे पास अभी 1.5 घंटा आ गया था। मैंने सोचा कि कनाडा के अंदर जाके सोते हैं। तो अभी हम कनाडा में पहुंच चुके हैं। मुझे ऐसा था कि स्नो पड़ेगी तो उतनी हमें प्रॉब्लम आएगी। चलो अभी कनाडा में एंटर हो चुके हैं, 1.5 घंटे की ड्राइव कर लिया। अगर प्रॉब्लम आएगी भी, यहाँ से 1.5 घंटे दूर हमारा यार्ड है।
हाँ जी, सो ट्रेलर ड्रॉप कर दिया यहाँ पर। चारों तरफ वाइट वाइट हो गया भाई सभी कुछ। चेक करो आप, पूरी नीचे स्नो बन चुकी है। तो ट्रक लगा दिया भाई यहाँ पर बैक, और ये वाला लोड हमने यहाँ पर ड्रॉप किया है और कोई और भाई लेके जाएगा इसकी डिलीवरी करने के लिए। और अभी हमें पता नहीं चला कि हमें कहाँ पर जाना है। हमें डिस्पैच की ईमेल आएगी तब पता चलेगा, क्योंकि अभी तक डिस्पैच बोल रही है कि कोई लोड नहीं है। जैसे मैं देख रहा हूँ कि सारे ट्रेलर खाली हैं, कोई किसी भी ट्रेलर के ऊपर लोड नहीं है, तो इसलिए हमारे लिए लोड नहीं है। और जब डिस्पैच का कोई मैसेज आया, डिस्पैच बोल रही है कि शाम को लोड आएगा। हाँ जी भाई, तो अभी फिर से वही सारी फीलिंग आने लग गई। जैसे मैं नीचे अभी पैर रखता हूँ ना स्नो के ऊपर, तो एक गंदगी सी वाली फीलिंग आती है। जहाँ जहाँ पर स्नो पड़ी है तो वहाँ पर ठीक है, पर जहाँ पर काफ़ी बंदे चले हुए हैं ऑलरेडी और वहाँ पर काली काली स्नो होती है, और इतनी उसको देख के प्रॉब्लम लगती है ना यार। ऐसा लगता है कि यार बस यार ये दिन देखने वाले रह गए थे। अब चेक करो कि स्नो वैसे इतनी ज़्यादा नहीं पड़ी, पर काफ़ी हद तक पड़ चुकी है। आज जिसका भी इंस्टाग्राम देख रहा हूँ, जो बंदे नए आए हैं और इसी साल आए हैं जो कनाडा में, हर बंदे के स्टोरी में स्नो है, क्योंकि ब्रैम्पटन में अभी अभी पड़ी है ना, तो पहली स्नो है ब्रैम्पटन की, तो इसलिए बंदे जो नए आए हैं स्टूडेंट, सभी की स्टोरी में स्नो है। एक और बात, जो अभी नए आए हैं और जब स्नो थोड़ी सी ज़्यादा होगी और रास्ते के ऊपर ना ब्लैक आइस हो जाती है, अगर सड़कों के ऊपर तो होती है, पर वॉक वे के ऊपर भी हो जाती है ब्लैक आइस, और वो ब्लैक आइस के ऊपर आपको ध्यान से चलना है। पहले तो आप अपने शूज़ ऐसे लो जो फिसलते ना हो ब्लैक आइस के ऊपर। फिर भी अगर ब्लैक आइस काफ़ी है तो आप अपना ध्यान रखो, क्योंकि बहुत बंदों के साथ होता है जिनका पहला साल होता है ना, वो बहुत गिरते हैं यहाँ पर, और चोट भी बहुत ज़्यादा लगती है भाई ब्लैक आइस के ऊपर फिसलने से। आप ये चीज़ चेक करो यार, इस चीज़ की मैं बात कर रहा था। आई हेट दिस। पूरे कपड़े कुपड़े सभी खराब हो जाता है। हाँ जी, तो ड्रोन शॉट लेने को दिल कर रहा है भाई, और स्नो पड़ रही है। वैसे रिस्क है काफ़ी, अगर आप देख सकते हो स्नो है, इसको अगर मान लो ड्रोन गीला हो गया तो प्रॉब्लम आ सकती है, पर कोई बात नहीं, ड्रोन शॉट तो लेना है तो ड्रोन शॉट तो ज़रूर लेंगे। रिस्क के साथ इश्क भी है। चलो लेट्स गो भाई। There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. ड्रोन शॉट लेते लेते बहुत ही दूर गई थी ड्रोन को। अभी देखो वापस आ रहा है अपने आप। ये आवाज़ तब आती है जब ये अपने आप वापस आ रहा हो। आज तो बहुत ही ज़्यादा दूर भेज दिया भाई, इतना दूर मैंने कभी नहीं भेजा ड्रोन को। ऊपर से वेदर ऐसा है कि आप वीडियो में भी देख रहे हो कि स्नो फ्लेक्स हो रही है, और वहाँ पर जो स्नो के छोटे छोटे फ्लेक्स हैं वो सामने आ रहे हैं वीडियो के। और इस शॉट के लिए भाई सब्सक्राइब तो बनता है यार। तो कंपनी वाले सामान बांटते फिर रहे हैं। ये है भाई साल्ट के 2 हमारे पास है, और ये है एंटी फ्रीज ब्रेक फ्लूइड। तो ये सर्दियों में हमारे काम आएगा, और ये कंपनी वाले भाई सभी ट्रकों में रख रहे हैं। लोड है हमारे पास स्टील का, तो टार्प लोड है। मौसम साफ है आज, पूरा क्लीन है, और रात की ड्राइविंग बढ़िया होगी आज। तो मीटर हो चुका है 799,298, मतलब पूरा 700 किलोमीटर, 702 किलोमीटर और चलेगा। और जो हमारा ऑडोमीटर है वो 8 लाख तक पहुंच जाएगा। जो डिलीवरी 812 किलोमीटर तक करनी है। जो आज वाली डिलीवरी होगी वो 8 लाख वाले मीटर के ऊपर होगी। बॉर्डर के ऊपर ट्रकों के लिए हमेशा अलग लाइन होती है। जैसे ये देखो, ट्रक्स टू यूएसए, गाड़ियां नॉर्मल जो मिडिल लेन होती है उस साइड से ही जाती हैं, और जो ट्रक होते हैं मोस्टली राइट लेन से ही जाते हैं। और बाद में जाके सेम ब्रिज क्रॉस करना होता है हमें, पर रास्ता पता नहीं क्यों अलग होता है। और यहाँ पर हमें जाना है राइट से, और साथ में आते ही यहाँ पर पार्किंग भी आ जाती है ड्यूटी फ्री के लिए, वो है ड्यूटी फ्री। और सामने है पीस ब्रिज, वो रहा उधर। तो लाइटें छोड़ लेते हैं, बॉर्डर के ऊपर पहुंच चुके हैं, और पेपर वर्क रेडी है। लोड जा रहा है वालिंगफोर्ड कनेक्टिकट में, और एनीथिंग टू क्लियर, नथिंग, नो अल्कोहल। और क्या क्या पूछ सकते हैं, ये लोड किस चीज का है? स्टील का। ओके, क्वेश्चन पहले ही रेडी करके रख लेने चाहिए। अगर क्वेश्चन थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हुई ना बॉर्डर के ऊपर, तो उन्होंने पक्का निकाल लेना है। और क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पूछते हैं, अगर जवाब ठाठा दे दिए हमने तो हमें जाने देते हैं। और कंपनी का एक और मैसेज आया था कि कंपनी बोल रही थी कि बॉर्डर के दूसरी साइड के ऊपर बहुत ही ज्यादा इंस्पेक्शन हो रही है हमारे ट्रकों की, तो उस चीज का भी हमें ध्यान रखना है अगर कोई इंस्पेक्शन होती है। वैसे तो मैं प्रॉपर इंस्पेक्शन करके आया हूँ, और हमारी बारी आ गई आगे। तो रेस्ट एरिया के ऊपर पहुंच चुके हैं। मैंने सोचा कि ब्रेक ले लें, और थोड़ी थोड़ी स्नो भी पड़ रही है अभी। यहाँ पर कम होगी, पर हाईवे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा थी, और लाइटिंग वगैरह बहुत ही कम है भाई यहाँ पर, तो इसलिए थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना यार। तो बहुत ही कम है लाइटिंग। और एक बार लोड भी चेक कर लेते हैं हम। ये देखो, ये चेक करो कितना धुआं निकल रहा है टायरों से। पीछे वाली भी ऐसे ही कर रहे हैं। ऑलमोस्ट सभी रेस्ट एरिया के ऊपर ना कंस्ट्रक्शन चल रही है यार, तो इसीलिए कोई भी यहाँ पर रेस्टोरेंट नहीं है। तो अंदर से एक बार कॉफ़ी उठा लेते हैं। पंप है यहाँ पर, पंप के अंदर कॉफ़ी तो ज़रूर मिलेगी। जा रहे हैं, स्नो
साफ करने के लिए। तो हाईवे जा रहा है भाई साथ में, तो मैंने सोचा कि क्यों ना एंजॉय किया जाए यहाँ पर रुक के। कॉफ़ी वगैरह पीते हैं तो ब्रेक का मज़ा तो आएगा ही आएगा। ओ भाई बस कर यार, रात गुजर लेने दे, सुबह डाल देना जितनी डालनी है। इतनी ठंड हो, ऊपर से वो गरम गरम कॉफ़ी, क्या बात है यार, बात बन जाती है। और अभी स्नो इतनी अच्छी लग रही है ना, आराम से गिर रही है, आराम से, और छोटी छोटी स्नो है, छोटी छोटी, तो क्या बात लग रही है। पर ये जब नीचे आती है ना, एक जगह पर इकट्ठी हो जाती है तो बहुत ही परेशान करती है ये। यहाँ से हमारी लोकेशन रहेगी भाई 3 घंटे की ड्राइव, और वहाँ पर जाके हमें करनी है डिलीवरी। और मेरे हिसाब से मॉर्निंग हो जाएगी, अभी 4-5 बजे है सुबह के, और 7:30 का वैसे ETA है हमारा। तो बाकी देखो, अगर थोड़ा सा रास्ता ख़राब हुआ तो बाकी कुछ कह नहीं सकते हम, कितना टाइम लगता है। वैसे 7:30 बजे हम अपना जो लोड है गाड़ी लेके वहाँ पे पहुँच जाएंगे। The next day. हाँ जी, तो कंपनी में पहुंच चुके हैं और लोड को कर रहे हैं अनटार्प। अरे कंपनी की ना कोई पॉलिसी होती है, सबसे पहले जब चेक इन करवाते हैं ना, सबसे पहले उस पॉलिसी के ऊपर साइन करवाते हैं कि ये चीज़ें तेरे पास होनी चाहिए, ये लोडिंग के वक्त करना है, ये अनलोडिंग के वक्त करना है, फ़ोन नहीं चलाना, ये नहीं करना, वहाँ नहीं करना, ट्रक के इतनी दूर रुकना है, ये सारे सेफ्टी रूल होते हैं। तो ये हमारी भलाई के लिए होते हैं, इनको फॉलो करना चाहिए। तो सबसे पहले ये अपने रूल बताते हैं और अपनी लोकेशन के बारे में थोड़ा बहुत बता देते हैं। सभी लोकेशन के ऊपर ऐसा ही होता है, ड्राइव एंड में ऐसा कोई चक्कर नहीं होता था, थोड़ा बहुत होता था पर ड्राइव एंड में इतना ज़्यादा नहीं था। हाँ जी, सो डिलीवरी तो हो चुकी है यहाँ पर, और एक न्यूज़ आ रही है कि जो न्यूयॉर्क वाला हाईवे है ना, जो बॉर्डर वाला एरिया है न्यूयॉर्क का, जो बॉर्डर हमने क्रॉस करना है वो अभी बंद होने जा रहा है आज शाम को 4 बजे। और जैसे कि आज तारीख है मेरे हिसाब से 17 नवंबर है आज, और हाईवे बंद हो जाएगा। और ये बोल रहे हैं कि फिर चांसेस है कि संडे को खुलेगा, संडे को हो सकता है, सैटरडे को खुल जाए, और हो सकता है फ्राइडे को खुल जाए। आज थर्सडे है, तो आप लगा लो कि ऐसी ऐसी न्यूज़ें आ रही हैं। कोई वेबसाइट बोल रही है कि संडे को खुलेगा। वो ऐसा है कि काफ़ी बड़ा स्नो स्टॉर्म आने वाला है, और स्नो स्टॉर्म की वजह से वो वाला हाईवे बंद होगा। जब भी मतलब स्नो स्टॉर्म आता है ना, तो बहुत सारे ट्रकों का बहुत ही ज़्यादा जो एक्सीडेंट होते हैं वो रिपोर्ट होते हैं। तो उसको ये बचाने के लिए ये कदम उठा रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि कोई भी कमर्शियल व्हीकल नहीं जाएगा। वैसे जो कारें वाले व्हीकल हैं, छोटे व्हीकल हैं या छोटे ट्रक्स हैं, वो तो जा सकते हैं, कमर्शियल व्हीकल नहीं जा सकते जो हमारे पास बड़े ट्रक है। क्योंकि अगर ट्रक जैक नाइफ होता है, उन्होंने साफ ही लिखा हुआ है वेबसाइट के ऊपर, अगर ट्रक जैक नाइफ होता है तो उससे क्या होता है, पिछले जो हाईवे के ऊपर पाइलअप होती है, जैसे एक में क्रैश किया एक से दूसरा व्हीकल, फिर तीसरा, फिर पीछे पाइलअप हो जाती है, कितने सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं, और उससे हाईवे बिल्कुल जाम हो जाता है। उस हाईवे को ओपन करने के लिए बहुत सारा टाइम लग जाता होता है। जब भी ये उनको टो करके निकालते हैं तो कम से कम 10-12 घंटे लग जाते हैं। तो इसलिए ये चाहते हैं कि नो कमर्शियल व्हीकल उस हाईवे के ऊपर। तो देखते हैं, बाकी कुछ ना कुछ तो होगा ही, देखी जाएगी। अगर हाईवे बंद होगा तो फिर भी ठीक है, अगर नहीं होगा तो फिर भी कोई नहीं। और एक और बात होती है भाई, अगर हाईवे वगैरह बंद होते हैं ना, उसमें हमारी कोई गलती नहीं होती, ना ही कोई कंपनी की गलती होती है। मोस्टली कंपनीज पे नहीं करती ड्राइवर को। अगर रोड के ऊपर ब्लॉक होते हैं, अगर रोड के ऊपर हम फंसते हैं, वो ट्रेन जा रही है उधर, ये टीए का पंप है भाइयों, और कम से कम 400-500 पार्किंग तो है इस पंप के ऊपर। पर यार एक प्रॉब्लम बहुत देते हैं इनकी, जो 70% या 80% पार्किंग होती है ना, वो पेड ही होती है, और 20% ही फ्री होती है। आप अंदाजा लगा लो, जितनी भी कॉर्नर वाली पार्किंग है उधर ये सारी पेड है, और ये सामने वाले ट्रक का ये सारी फ्री है। तो अभी हम इनकी वेट करेंगे, अगर कोई निकल गया तो वहां पर अपना ट्रक लगा लेंगे हम। Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel रात को कैसे वेदर खराब था, अभी पूरी धूप निकली है बाहर और सारी रात ड्राइव किया, तो अभी है भाई सोने का टाइम। यार नींद बहुत आ रही है, शरीर पूरा ना मतलब थका पड़ा है। पिकअप अभी तक हमें आई नहीं, जब पिकअप आएगी तब देखी जाएगी। अभी सोते हैं, डिस्पैच अपने आप फोन करके उठा लेगी। तो अभी के लिए गुड नाइट। आप देख रहे हो ना मैप, इस मैप में आप चेक करो जो एरिया ऑरेंज कलर का है, यहाँ पर नेपनी में पूरा लाल है। तो आप अंदाज़ा लगा लो किंगस्टन के बाद हमारे कनाडा में बहुत ही ज़्यादा स्नो पड़ी है। ये सारा एरिया लाल है। तो जहाँ जहाँ पर स्नो पड़ी है और गूगल मैप हमें बता देता है। ये देखो रोचेस्टर से बफलो, जो मैं हाईवे की बात कर रहा था ना, अभी हाईवे बंद है। ये 290 बंद है, 990 बंद है, 90 नंबर हाईवे थोड़ा सा बंद है और ये सारे हाईवे थोड़े थोड़े से बंद है। आप चेक करो क्या बुरा हाल होगा यहाँ पर। ये सारा ही मतलब इन्होंने बंद किया हुआ है और साथ में वो भी आ रही है लेक इफेक्ट, स्नो वार्निंग, समथिंग लाइक दैट। तो देखो अभी हमें जो लोड उठाना है यहाँ से, तो हम थोड़ा सा मेरे हिसाब से सेफ है, हमारा हाईवे ख़राब नहीं होगा। आगे अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लगा लो कि यहाँ से निकले यहाँ पर हमें सुबह 7 बजे लोड उठाना है। यहाँ से लगा लो कि 10-12 बज जाएंगे मेरे हिसाब से लोड उठाते उठाते, और यहाँ से हमें ये वाला बॉर्डर क्रॉस करना है। तो आप अंदाज़ा लगा लो ये यहाँ से मेरे हिसाब से हमारे पास पॉइंट है। अगर ये वाला हाईवे बंद हुआ तो हम किंगस्टन वाला क्रॉस कर जाएंगे। यहाँ से एंटर करके ये रहा टोरंटो, तो यहाँ से चले जाएंगे। अदरवाइज यहाँ ये एरिया तो है हमारे पास, वो मौके पे देख लेंगे। अगर इन्होंने अलाउ किया कोई कमर्शियल ट्रक आ सकते हैं तो फिर इधर से, अदरवाइज सेकंड ऑप्शन है हमारे पास। Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. आज आसमान में ना तारे बहुत है, पर हमें अकेला चांद ही दिख रहा है, पर तारे नहीं कोई दिख रहे। कैमरे में नहीं आ रहे पर बहुत है ऊपर, क्योंकि यहाँ पर अंधेरा काफी है ना, तो इसलिए है। वो साथ में जा रहा है हाईवे और इस साइड हमारी वाली साइड है। इधर मैं रेस्ट एरिया के लाइन में रुका था 2 मिनट की ब्रेक के लिए। हाँ जी, सो दोबारा से आया यहाँ पर लोडिंग करवाने के लिए। एक तो कानों में ये लगा देते हैं, अपनी आवाज़ ही नहीं सुनने जा रही। ये बढ़िया है भाई, बिल्कुल भी पता नहीं चलता। तो यहाँ पर पिकअप करने के लिए आए हैं। लास्ट टाइम जब मैं यहाँ पर आया था ना, तो ये गैप छोड़ते हैं बीच में, जैसे थोड़ा सा लोड रखते हैं और उसके बीच में गैप होता है। और गैप होने के कारण ना मुझे वो काफ़ी रिस्की लगता है। जब मैंने एक रील डाली थी, काफ़ी भाइयों ने उसके ऊपर सजेशन भी दिया था कि ये काफ़ी रिस्की है। आज मैंने इनसे बात की कि ये गैप मेरे लिए रिस्की है, इस गैप को मत डालना। और वो बोल रहे हैं कि जो शिपर होता है ना, जिसके पास ये लोड जाना है, जो रिसीवर है आगे से, वो रिसीवर बोलता है गैप होना चाहिए, क्योंकि उसको बीच में चेन डालनी आसान हो जाए। अगर सारे बंडल जुड़े होंगे तो उसके ऊपर चेन ही डाल सकते वो, तो इसी वजह से गैप डालते हैं। पर मैंने उसको बोला कि वुड वाले पीसेस डाल देना, ये छोटे छोटे वुड पीसेस होते हैं। इनसे क्या होगा कि वो गैप फिल आउट हो जाएगा और जो हमारा लोड है वो आगे पीछे नहीं होगा। मोस्टली कंपनियों के पास ना चेन वाले होते हैं, पर इनके पास मैग्नेटिक है। ये मैग्नेट से लोड उठाता है और मैग्नेट से ही उसको ऊपर से उसकी मैग्नेटिक पावर ड्रॉप कर देते हैं और वो फिर नहीं ड्रॉप हो जाता है। Foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. हाँ जी भाई, तो हालत हो चुकी है बुरी।
जैकेट वगैरह कपड़े ख़राब हो चुके हैं। तो अभी यहाँ पर ही हम स्लीव डाल रहे हैं अभी, क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं है, हाईवे बंद है। जहाँ तक हमारा लोड हो गया, तो अभी ये लास्ट का पंप है। यहाँ से ऑलमोस्ट 1.5 घंटे दूर के ऊपर हमारा जो बॉर्डर है वो है, और सारा रास्ता ब्लॉक है। हम 41 एग्जिट के ऊपर है, 46 एग्जिट से सारा आगे हाईवे बैन है ट्रकों के लिए। पर पहले तो अकेले ट्रकों के लिए था, पर अभी कारों के लिए भी मतलब बंदी है वो। हो सकता है ज़्यादा वेदर ख़राब हो गया हो, पर जहाँ पर मैं हूँ यहाँ पर कुछ भी नहीं है। इससे आगे आगे है जो है, यहाँ पर तो पूरी मतलब घास वगैरह दिख रही है, कोई स्नो नहीं है। पर आगे आ गया पता नहीं, देखो कब ये सेट होता है। बाकी हम आपको अपडेट दे देंगे, और आज के व्लॉग को हम यहाँ पर ही रखते हैं। कल से नया व्लॉग स्टार्ट करेंगे। जिन भाइयों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल कर लेना सब्सक्राइब। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए And why don't you just take me back again? I always wanted to be more than friends. I never wanted us to ever end.